है सिरसा जिले का गांव चौटाला। इसे वीवीआईपी गांव भी कहते हैं। वजह पूर्व उप प्रधानमंत्री देवीलाल यहीं से थे और मौजूदा डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला भी यहीं से ताल्लुक रखते हैं। भाजपा के सिरसा जिलाध्यक्ष आदित्य चौटाला समेत 5 विधायक इसी गांव से हैं। इसके बावजूद गांव के लोगों का सरकारी सिस्टम से भरोसा उठ चुका है। यह हाल सिर्फ चौटाला का ही नहीं, दूसरे गांवों का भी है, जहां के हेल्थ सिस्टम अधूरे स्टाफ और आदि सुविधाओं के सहारे ही खड़ा है। सबसे पहले आपको ले चलते हैं पंजाब राजस्थान की सीमाओं से लगते वीवीआईपी गांव चौटाला में। यहाँ कोरोना इतना फैल चुका है कि बीते 15 दिनों से रोजाना 2 मौतें हो रही है। कोई नेता आज तक गांव में लोगों का हाल पूछने भी नहीं आया। गांव के लोग नेताओं को कोसते हुए कहते हैं कि अब इनसे उम्मीद भी नहीं बची है। वोट मांगने खूब आए, लेकिन महामारी के समय एक बार भी कोई नेता किसी का हाल जानने नहीं आया। रुआ से होकर दोलूराम कहते हैं कि आखिर यही पूछ लेते कि गांव में अब तक कितने वोट कम हो गए हैं, कुछ तो सब्र हो जाता।